जब भी मम्मा शाम को चाय बनाती है ना पीने के लिए, तो हम सबके नखरे चालू हो जाते हैं। अगर हम मम्मी को कहते हैं कि मम्मा नमकीन दे दो, तो मम्मी का एक ही जवाब होगा कि कौन लेकर आया नमकीन और है नहीं। फिर जब हम मम्मा को बताते थे कि मम्मा आपने वहाँ पर छुपा कर रखी है, तो मम्मा बताती है कि नमकीन मेहमानों के लिए रखी है। तो फिर इसी बात से तंग होके मैंने और मेरे छोटे भाई ने गुल्लक से पैसे निकाले। पैसे थोड़े से कम पड़ रहे थे तो बड़े भाई को भी कहा। फिर ऐसे ही हमने 150 रुपया इकट्ठा कर लिया और फिर हमने अपने बड़े भाई को कहा कि भैया हमारे लिए जाकर मोमोस ला दो। पता नहीं फिर मोमोस लाने में इतनी देर क्यों कर दी। पर जब घर आया तो हमने क्या देखा, उसमें तो चाइनीज पकौड़े थे। तो उसके जवाब में भाई ने कहा कि मोमोस खत्म हो गए थे।